Hey, my dear students, good morning everyone. I, Shivi Poda, welcome you all on my channel English with Shivi. This is the fourth part of the chapter, The Proposal. As you are knowing and have you seen, the third part, first, second, third, all the three parts have been taught and you have also seen. This will be the fourth part of the play. It is written by Anton Chekhov. In the chapter, the discussion, the dispute is going to be held between Natalia and Lobo. When Natalia and Lobo were discussing and disputing, then Chubakov enters and he engages in that matter, that what is going on between them. So he is asking to them, and he also suggesting that this meadows are ours, not yours. These meadows are belonged to Chubakov's family, not the Lomov's. So Lomov was cruel and he was having the bad words against Chubakov. So Chubakov was cheated by Lomov and also was cruel with the affected words by Lomov. So Chubakov says, "What's that? What did you say?" Natalia, Papa, send the words out to the meadows at once. Chubakov is asking what the matter was there with Lobo, and Lobo was saying the cruel words with him, and he is saying that what do you want, what he was wanting to say. So he is asking, and Natalia is in anger, and she was saying to her father and saying to send all the workers or the peasants from that meadows at randomly. Means now she is forbidding to do the work by the meadows in that farm. Chubakov, what did you say, sir? Chubakov bol raha hai, aapne kya kaha, bataiye mujhe. Natalia, oxen meadows are ours and I shan't give them up. Bar bar again and again she is repeating the words and the lines, and she was saying that oxen meadows only are us and this belongs only for the Chubakovs, not for the Lomovs. And again she is repeating her words and she is saying that she will not give these meadows to anyone. She will not give up. She will tyag nahi karegi. Lomov, I will see. I have the matter taken to the court and then I will show you. अब वो और इरिटेट हो जाता है, बोलता है ठीक है, मैं तुम लोग को देख लूंगा, मैं अब कोर्ट में जाके सबको दिखाऊंगा कि मैं क्या कर सकता हूँ. Chubakov, to court, you can take it to court and all that. You can, I know you. हाँ, court जाना है तुमको. हाँ, तुम यही कर सकते हो. Means only I am having the expectation with you that only you will be there to go in court. So if you are wanting to go, then go in court. You can, I know you, that you can go in court and you can file the matter. You are just on the lookout for a chance to go and to court and all that. You are just on the lookout for a chance to go to the court. Means तुमको एक चांस और मिल जाएगा कि तुम कोर्ट जा रहे हो. तुम्हारे पास क्लियर टाइम है, तुम जा सकते हो कोर्ट में और तुम इसी तरीके के ही हो. मीन्स तुम जाना चाह रहे हो. तुम देख सोच रहे हो कि तुम वहां जाकर तुमको इस मैटर से क्लैरिफाइड हो जाओगे तो तुम जा सकते हो. यू पैडी फॉगर, ऑल यू पीपल वर लाइक दैट, ऑल ऑफ दैट. ही सेड टू हिम, पैडी फॉगर एंड इंफीरियर लीगल प्रैक्टिशनर. So in the starting of the chapter, he was saying to him the lovable words, my dear, my love, my beloved. But now he gave him in anger, the expressions were in angerful, and he is saying that you are not having much knowledge about the legal information and you are not having also the practice for the legal authorities. So if you are wanting to go there, then you can go. All you people were like that, all of them. सारे के सारे ऐसे ही होते हैं, तुम सारे के सारे ऐसे ही हो. Lomov, never mind about my people. The Lomovs have all been honorable people, and not one has ever been tried for embezzlement like your grandfather. कह रहा है, नहीं, सारे हमारे लोमोव्स के ऊपर आप ब्लेम नहीं लगा सकते. मेरे लोगों के बारे में, मेरी फैमिली के बारे में आप इस तरीके से नहीं बोल सकते. ऑल माई एंसेस्टर आर ऑनरेबल एंड रेस्पेक्टेबल. यू कैन नॉट
have blame on them. Not one has been tried for embezzlement. उनमें से किसी भी व्यक्ति ने embezzlement means theft. किसी भी व्यक्ति ने किसी को चुराने की, किसी को कोई भी चीज किसी की चोरी करने की कोशिश भी नहीं की है. So all are them are honest and respectful, and you cannot have the blame go on them for the robbery or for the theft. Like your grandfather. So here he is giving the comparison that as your grandfather did. क्या किया था grandfather ने? Lomov के according, उसके आंटी के ग्रैंडफादर के मीडोस को हड़प लिया था. वो लोग वही ना मैटर चल रहा है, तो वही वो बोल रहा है कि जैसे तुम्हारे दादाजी ने हमारे मीडोस को चुरा लिया, छीन लिया, मेरे दादाजी ने वैसा काम नहीं किया, मेरे एंसेस्टर्स ने वैसा काम नहीं किया. चबको यो लेमोव्स हैव हैड ल्यूनेसी इन योर फैमिली. ऑल ऑफ यू हैव ल्यूनेसी मीन्स यू आर हैविंग द इंसेनिटी, मीन्स बहुत कुछ काम तुम लोग कर रहे हो, तुम लोगों के अंदर बहुत लालच है. तो जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे इंसेनिटी रखते हैं, इरेस्पेक्ट रखते हैं, ग्रीड रखते हैं, और सारी फैमिली में तुम लोग वैसे ही हो. नतालिया, यस, ऑल ऑल ऑल. चबको योर ग्रैंडफादर वाज अ ड्रंकार्ड एंड योर यंगर एंट नता नस्ताशिया मिहाइलोवा रेन अवे विद एंड आर्किटेक्ट एंड सो ऑन. Now they are taking the examples for their ancestors, what they have done in their past lives. तो समो चोवो को कह रहे हैं कि तुम्हारे दादाजी एक ड्रंकियाल थे. ड्रंकियाल the person those who used to take the drink on the daily basis. तो तुम्हारे पापा शराबी थे, पियक्कड़ थे. And your younger aunt, और जो तुम्हारी छोटी आंट थी जिनका नाम था नस्तासिया मिहाइलोवा, वो तो एक आर्किटेक्ट के साथ भाग गई थी. और क्या क्या नहीं हुआ तुम्हारी फैमिली में. Lomov and your mother was humpback, clutches at his heart. वो अपने हार्ट को कस के दबाता है, पकड़ता है और बोलता है, हाँ आपकी मम्मी के भी तो हम फैकेट था. हम क्या? The swelling part on the backside, just like the camel. So he is saying that on your mother's back there was also the unusual back and unusual part was also there. She was having the swelling back. Something pulling in my side, my head, help, water. Now he is too much curious, he is too much hesitated, he was not having his consciousness in his hand and he is disturbed. He is saying that water, please send me help, someone is there to give me the help. So he is not in his hand. Chobokov, your father was guzzling, gambling. Now he is saying again, he is saying again, he is saying again, your father was guzzling, ग्रीडी गैम्बलर के बीच जुआ खेलते थे और उनके अंदर लालच फूट फूट के भरा हुआ था. नतालिया, देयर हैवंट बीन माय बैकबाइट्स बाइटर्स टू इक्वल योर आर्म. और कोई भी ऐसा नहीं है कि मैनी बैकबाइटर्स मीन्स पीछे से चोरी करने वाले या पीछे से काटने वाले, मतलब पीछे से धोखा देने वाले जो व्यक्ति हैं वो तुम्हारी आंट के ही बराबर हो सकते हैं, ऐसा नहीं है. चबको, my left foot has gone to sleep. चबको बोल रहा है कि मेरा the left foot अब चला गया है, सो गया, means numb हो गया है. You are an intriguer. तुम एक intriguer हो. Intriguer means cheater. Means तुमने हमारे family के ऊपर cheat किया है, तुमने हमारी property को हड़प लिया है. So you are intriguer. Oh my heart. And it is an open secret that before the last elections you bray. I can see stars. Where is my hair? Again, he is also in out of hurt and he was also having the heart beating palpitations. He was saying and he was saying, oh my heart, means maybe his heart is paining and means with the heart, with the feelings, they are not showing each and everything to each other, but they had to do like this. So he was also having some problem in his heart. And saying it is an open secret that before the last election you were. ये चीज़ और बता रहा है कि जब last time election हुए थे तो तुम्हारी family ने क्या किया था वो सब लोग जानते हैं. कुछ बीच में बोलता है, बोलते बोलते बोलता है, ओ मुझे तारे नजर आ रहे हैं, ओ मुझे कोई पानी दो, मेरी head कहाँ है. नतालिया, it's low, it's dishonest, it's mean. फिर वो blame लगा रही है, बहुत खराब है, बहुत गलत है, बिल्कुल irrespectful है, dishonest है, कितना cheap है, mean है. चबको, एंड यू आर जस्ट ए मैलिसियस डबल फेसेस इंटरव्यूअर. ये
Yes. Again, he is giving the another name to him, that double-faced, insecure, and malicious, means intending to do harm. He is the cheater. It is the synonym of the insecure also. So he is saying that you have cheated. You have given the harm to the family, to each and everyone, and you are the cheater. Double faced interviewer, you are having the two faces side, means in front of us you were showing that you are honest, and now we have come to know that you are dishonest and you are cheater. Lomo, here is my hat, my heart, which way, here is the door. Oh, I think I am dying, my food is white. He is also asking for the head, and he also saying that his food and body is also numb, without any temptations, without any feelings. वो उनके हाथ पर एकदम नम हो गए थे, सुन हो गए थे, और बोल रहा है कि मेरा हार्ट, मेरा गेट कहाँ है, मुझे जाना है यहाँ से, मुझे यहाँ से जाने दो, मैं मर रहा हूँ. Goes to the door, और वो तुरंत से दरवाजे की तरफ भागता है. Now, Chavakov and Natalia's conversation are there. Following him and don't set foot in my house again. उसका पीछा करते करते दौड़ता हुआ बोलता है, दोबारा मेरे घर में कदम मत रखना. नतालिया, take it to court, we will see. इसको अब हम कोर्ट में ही ले जा रहा है, ले जाने दो, हम इसको देख लेंगे. लोगो स्टैगर्स आउट, लोगो लड़क खाता हुआ, लुड़कता हुआ बाहर की तरफ जाने लग जाता है. चोको को देखे, डेवर देखे, इसको ले जाओ, राक्षस है ये, डेवर है. वॉक अबाउट इन एक्साइटमेंट, और उसी के ही पीछे पीछे एक्साइटमेंट में क्रेजी होता हुआ दौड़ता है. नतालिया, व्हाट अ रास्कल, व्हाट ट्रस्ट कैन वन हैव इन वंस नेवर्स आफ्टर डेथ. कहिए कितना रास्कल है, रास्कल इडियट है, फूल है, कितना फूल और इडियट ये पर्सन है. कोई भी व्यक्ति ऐसे नेवर्स पर कैसे विश्वास करता है. हमारा नेवर इस तरीके का है तो कोई भी कैसे उस पर बिलीव रख सकता है. चोबो को होता ब्लेन, स्केयर करो, एकदम ब्लेन है, घातक है, इडियट है, रास्कल है, वो भी इसको बुरा बुरा बोलता है. नतालिया द मॉन्स्टर, फर्स्ट ही टेक्स आवर लैंड एंड देन ही हैज इम्पुटेंस टू अब्यूज अस. पहले तो उसने हमारी जमीन खरीद ली, ले ली, चुरा ली, और वो अब हम पे ब्लेम लगा रहा है. इम्पुटेंस, हाँ, ऑडेसिटी मीन्स ब्लेम लगा रहा है, खुलकर बोल रहा है, चिल्ला रहा है, वो हमको चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि वो गाली दे रहा है हमको, और हम पे इस तरीके से मिसबिहेव कर रहा है. Chavakov and that blind hand, yes, that turnip host has the confounded cheek to make a proposal and so on. What a proposal. Chavakov बोल रहा है, and that blind hand, किस कितनी तरीके से, मतलब किस तरीके से ये व्यक्ति हो सकता है. वो एक comparison उसका दे रहा है कि जैसे एक अंधी मुर्गी होती है, किसी पे भी कहीं कभी जाके गिर जाती है, रास्ता उसको दिखाई नहीं दे रहा. मीन्स द पर्सन, दोज हु आर नॉट हैविंग द इंट्रीक्स और दोज आर नॉट हैविंग द फीलिंग्स. तो वो भी इस तरीके से बोलता है कि दैट टर्निंग होस्ट हैज द कन्फाउंडेड चीट टू मेक अ प्रपोजल. कि वो किस तरीके से टर्निंग होस्ट, उसको एक नाम दे रहा है, मतलब चोरी से चुपके चुपके आकर खेती में से कुछ चुरा कर ले जाना. तो वही बोल रहा है उसको कि कैसे वो भूत है, ऐसा भूत है, ऐसा व्यक्ति है जो हमारे घर में आके मेरी बेटी के लिए प्रपोजल लेके आ रहा है. एंड सो ऑन, वॉट अ प्रपोजल, क्या उसका प्रपोजल था, क्या प्रपोजल निकला. नतालिया, व्हाट प्रपोजल, चोबोको, व्हाई ही हैड कम टू प्रपोज टू यू. अरे तुमको नहीं पता, वो तो तुमको प्रपोज करने आया था. नतालिया, टू प्रपोज टू मी, व्हाई डिडंट यू टेल मी सो बिफोर. प्रपोज करने आया था आपने, पहले मुझे क्यों नहीं बताया. शी वॉज टू मच एक्साइटेड एंड हैविंग द हैंगर एज वेल एज. चोबोको, एज ही ड्रेसेस अप इन द इवनिंग क्लोज, द स्टेप्स हॉर्सेस, द वॉइस सेज फ्रॉम. तुमने देखा नहीं वो किस तरीके से आया था, किस तरीके से इवनिंग ड्रेस पहन के आया था, तैयार शेयर होके आया था, कितना उसने अपने आप को तैयार करके रखा हुआ था, कितना वो डिजाइनर बन के आया था. द विजेट फेजेड फ्रॉम, लेकिन वो क्या निकला, डबल फेजेड पर्सन निकला, चीटेड पर्सन निकला. नतालिया, टू प्रपोज टू मी, हा फॉल्स इन टू एन इजी चेयर एंड वेल्स. इजी चेयर पे वो लुढ़क जाती, गिर जाती है, विलाप करने लगती है, बोलती मुझे मुझे प्रपोज वो करने आया था. ब्रिंग हिम बैक, बैक, हाँ ब्रिंग हिम बैक. फिर वो इरिटेट होके उसको बोलती है, उसको बुला के ला, बुलाइए उसे, बुलाइए. ब्रिंग होम हियर, किसको, यहाँ उसको, क्विक क्विक, आई एम एल फैच हिम, जल्दी बुलाओ उसको, उसको पकड़ो, उसको बुला के लेकर आओ. एंड हिस्टीरिया के, ही इज इन हिस्टीरिया मैनर, मीन्स ही इज इन फॉलिंग मैनर, मीन्स उसका परेशान हो रही है वो और डिस्टर्ब हो रही है.
बच्चों को व्हाट्स दैट, व्हाट्स द मैटर विद यू, क्लचेस एट हिज हेड, वो अपना सर पकड़ के दोनों हाथों से सर पकड़ता है और बोलता है कि तुम्हारे साथ क्या हुआ, तुम ऐसा क्यों कर रही हो, ओ अनहैप्पी मैन दैट आई एम. I have shoot myself. I will hang myself. We have done for her. हम कितने दुखी हैं, हम कितने, वो कितना दुखी है कि मेरे लिए वो यहाँ आया था. मैं अपने आप को मार डालूंगा और मैं अपने आप को रस्सी पे टांग लूंगा. We have done for her. हमने क्या क्या उसके लिए किया. Natalia, dying fashion. पकड़ो उसको, मैं मर रही हूँ. चोको कोक टू फो आई वॉन्स डोंट शेयर, परेशान मत हो, रुक जाओ. थैंक यू, दैट्स इट फॉर टुडे.